कोई जाएगा। उसके बाद जो लोग हैं सुरक्षित स्थान पर जाए और अपने को सुरक्षित रखें और घर के अंदर रहें। आज 20 मिनट से लेकर 30 मिनट तक ये जो है ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं। शिमला में 2 जगह पर जो है ये आज मॉकड्रिल हो रही है। एक जा रही है। लोगों को सचेत करने के लिए मॉकड्रिल की जा रही है। साइड से और हमारे बीच 3